वाली जैक की वीडियो थी, पैडी वाली जगमा मारते मैं बैठा हुआ अदर भी देखेगा हाथ लगते राम लगा हाथ लगा मजा आ गया आजा मैं अपनी खोली वीडियो हम इजी फील करते हैं हमारी ऑटोमेटिक करती है नहीं सर को देखने आ रहा नजर आ रहा बोलने क्या नजर आ रहा है इतना बड़ी स्क्रीन से क्या नजर आएगा ये फिर गुड स्टेन लग रही है मुझे जो बोटी लगा हुआ है ये टूटा हुआ है चार्ज बोटी का बोटी का हाँ भाई जबरदस्त तरक्की हुई GEU बोटी के साथ टू डाउन ड्राइवर है हाँ क्योंकि वो एक साइड ही अगर जाती है बस दो चल रहे तो गनीमत में जो बोटी मिल जाता है मैंने तो बड़ा वो वैसे भी तो मेरे साथ आज से ब्लॉग नहीं होती जल्दी ये है वीडियो नीचे रख मेरा भी रख दे अली नीचे करके रख अली मेरा भी रख दिया अरे मैं कितने पकड़ूंगा नहीं रख दो अरे रख तो दिया मेरी वीडियो मिल रही है आपके चक्कर में जैसे कि आप देख रहे हैं एक चक्कर क्रॉस आगे जाएंगे तो पता चलेगा बड़ी अच्छी चली वीडियो बन रही है ली के भाई दो वाली एक और गाड़ी आ रही पीछे